सब्सक्राइब कीजिए पिंटू सुपरडूड यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए कोई भी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो गैस आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं फ्लिपकार्ट का। ये पेन ड्राइव आया है, एक 2-in-1 पेन ड्राइव है, 3.0 है वो, और ये मतलब USB वाला दोनों सपोर्टेड है। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। इसको अभी सैनिटाइज किए हैं पहले, फिर खोल दें। तो आप सभी अनुरोध है सैनिटाइज करके ही खोलें, ऐसे नहीं खोलिएगा क्योंकि सेफ्टी ज़रूरी है। ये रहा पेन ड्राइव, सैनडिस्क का है, ड्यूल ड्राइव USB टाइप सी है, 64 GB है। इसमें स्पीड दे रखा है 150 Mbps/s। कभी इसका स्पीड टेस्ट भी करेंगे, अभी नहीं, बाद में कभी करेंगे। इसका मॉडल ये है, आप देख लीजिए आप सब। चाहिए तो परचेज कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। कुछ गारंटी वारंटी भी लिखा हुआ है। तो ये रहा, इसको खोलते हैं तो फिर कैसे खुलेगा? खुल जाए हाँ। ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है गाइज, स्पॉन्सर मिल जाता तब तो और अच्छा रहता, 1000 रुपये बच जाता। ये रहा,